क्या नाम है आपका? तेजबली मौर्य। तेजबली मौर्य। जी। आप कहाँ से हैं तेजबली जी? फगुनिया। फगुइया, चंदौली, उत्तर प्रदेश। जी। आपकी समस्या क्या है? जी हमारे घुटने में का जो है नस में प्रॉब्लम है। घुटने में दिक्कत है। जी। ये दिक्कत कब से है आपकी? सर ये करीब 3 साल पहले चोट लगा था खेलने में, उसके बाद फिर एक अच्छा। महीने पहले मतलब ठीक हो गया था, बीच में कुछ राहत था, लेकिन 1 महीने पहले टाली से गिर गए, ट्रैक्टर की टाली से। अच्छा, ट्रैक्टर की टाली से गिरे हैं आप? हाँ, उसी पर से उतर रहे थे, बस पैर स्लिप किया, गिर गया। घुटने में आपको? हाँ, घुटने में वही नस दिक्कत हो गया, ज़्यादा चल भी नहीं रहे थे। तो एक ही घुटने में है कि दोनों घुटने में नहीं है? नहीं, एक ही घुटने में। एक ही घुटने में है। जी। अच्छा, तो और कहीं पहले इलाज उलाज करा रहे थे कि नहीं आप? जी हाँ, गए थे कराने, मुगल सराय गए थे। वहाँ से हम्म। फिर डॉक्टर ने एमआरआई लिख दिया, तो एमआरआई कराने के लिए बनारस अरिहंत हॉस्पिटल में गए, वहाँ से एमआरआई करा के आए। हम्म। तो डॉक्टर ने देखा तो उन्होंने बोल दिया कि ऑपरेशन करना पड़ेगा। अच्छा। तो फिर हम वहाँ से आए, तो फिर चंदौली में एक डॉक्टर को दिखाए। हम्म। तो उन्होंने दवा ववा लिखा, बोले कि सूजन वूजन कम हो जाता है तो उसके बाद एक्सरसाइज बताएंगे। तो हमें कुछ समझ में नहीं आया, तो फिर डॉक्टर साहब के बारे में पता चला, तो हमारे एक अंकल जी हैं, हम्म। तो उनके बारे में जानते थे, डॉक्टर साहब के बारे में। हम्म। तो वही हमको यहाँ पर लेके आए हैं। तो एमआरआई वाला जो डॉक्टर किया था, तो एमआरआई में क्या बताए थे वो? एमआरआई में बताया था कि आपकी जो है नस में का कोई धागा टूट गया है और इसके लिए ऑपरेशन करना पड़ेगा। नस का धागा टूट गया है? जी। अच्छा, ठीक है। नस का धागा क्या होता है, कुछ बताया नहीं? नहीं सर, वो डॉक्टर थोड़ा मतलब अजीब किसी को ज़्यादा बात करने पर बोलने लगते थे कि तुम जवान लड़ाओगे, तुम नहीं जानते हो डॉक्टर हो, तो हम उनसे नहीं बोले, कुछ ना पूछे, अच्छा अच्छा। चले आए वहाँ से डायरेक्ट। अच्छा। नमस्कार वैद्य जी। नमस्कार। सर, हम जानना चाहेंगे कि भैया की क्या दिक्कत है? बस घुटने में चोट लगने के कारण कम घुटना जो अपनी जगह से डिसबैलेंस हो गया। डिसबैलेंस हो गया। दोनों में एक कुछ एक सूजा हुआ लग रहा जिसमें है सूजा और ये है। नॉर्मल सा लग रहा है। अच्छा, घुटना सूजा है। तो जैसे ये बता रहे हैं कि इन्होंने एमआरआई कराया था और डॉक्टर ने किसी में बताया है कि शायद नस का कोई धागा खुला है या कोई दिक्कत हुआ है। तो एमआरआई का रिपोर्ट इन्होंने आपको दिखाया? जी नहीं, अभी नहीं दिखाया है। आपने देखा नहीं? जरूरत ही नहीं है देखने की। अच्छा, ये कितनी बार थेरेपी हो चुका है इनका अभी तक? क्या आज चौथा है। चौथा है। पहले दिन आए थे तो ये बेल्ट लगा हुआ था, ये चल फिर नहीं पा रहा था और अच्छा। इसका पैर जो है मुड़ नहीं पा रहा था। हाँ। पहले हाँ। दिन इतना भी नहीं मूवमेंट कर पा रहा था, ये मूवमेंट कितना भी इससे ज़्यादा नहीं हो रहा था। क्यों हो अच्छा। रहा? जी। और आज के डेट में करके दिखाइए। अच्छा, इतना आप फोल्ड कर लेना, पहले एकदम नहीं फोल्ड हो पाता था। बस इतना रहता था, इतने से ज़्यादा नहीं होता था। कितनी बार थेरेपी करा चुके हैं आप? आज चौथा दिन। आज चौथी थेरेपी है। जी। चौथी थेरेपी में आप कह सकते हैं कि काफ़ी आपको आराम हुआ है। 50%। 50% से ज़्यादा। इसके अलावा कोई दवा भी चल रहा है कि सिर्फ थेरेपी चल रहा है? वो जो डॉक्टर साहब के पास दवा लाए थे, हाँ। अभी खाया था तो कल खत्म हो गया है। अच्छा, पहले डॉक्टर का। साहब बोले हैं दवा के लिए, तो दवा लेना है। अच्छा, तो वैद्य जी किस प्रकार का दवा देंगे अभी इनको चलाएंगे? घुटने दर्द की दवा दी जाएगी और कुछ नहीं। अच्छा, ठीक है। और बाकी मतलब इनका सही होने का चांस कितना % है? 100%। अच्छा, अब बाकी जो डॉक्टर साहब ने बताया कि इनका ऑपरेशन के लिए सजेस्ट किया था घुटने का, कुछ इस तरह से। तो पेशेंट से पूछिए क्या ऑपरेशन करने योग्य है? जी। क्या आप ऑपरेशन करवाएंगे? ऑपरेशन आपको क्या लग रहा है कि हम ठीक हैं या नहीं ठीक है? अभी क्या एज है आपकी? हमारी एज है इस टाइम 28। 28 साल की है। अगर अभी आपका घुटने का ऑपरेशन होता है तो आगे चल के क्या होगा? घुटने का ऑपरेशन सक्सेस है? सर इसीलिए तो हम कराए नहीं, इसलिए कराए नहीं। हम जानते थे कि आगे दिक्कत होगा, इसलिए हम नहीं कराए नहीं। सोच रहे थे कि मतलब कोई तो ऐसा मिलेगा जो ठीक करेगा, आज मिल गया, डॉक्टर साहब हो रहा है। चलिए, मतलब ओवरऑल आप वैद्य जी के इलाज से संतुष्ट हैं? बहुत संतुष्ट, बिल्कुल संतुष्ट। जो हम चल नहीं पा रहे थे, आज हम बिना बेड के चल के आए, गाड़ी भी चला सकते हैं, मतलब इतना कर सकते हैं, लेकिन चला नहीं रहे हैं। अच्छा। लेकर आए, मतलब आप गाड़ी भी अभी चला लेंगे, इतना है, इतना आराम हो गया है 4 दिन में। चलिए, ये बहुत अच्छी बात है। हम चाहेंगे आप जल्दी से स्वस्थ हो। एक बार बैठेंगे।
पकड़ लेना, ठीक है, ठीक है, ठीक है, छोड़ छोड़। अब चलने में कोई दिक्कत? अब कोई कहेगा आपको कि एक मिनट अभी लोड मत दीजिए, मत लोड दीजिए, सब कैसा लग रहा है अभी थेरेपी के बाद? बिल्कुल आराम लग रहा है, आराम लग रहा है, काफ़ी रिलैक्स लग रहा है। काफी रिलैक्स लग रहा है, कोई दिक्कत समझ नहीं आ रहा है, ऐसा लग रहा है कि कोई बात नहीं है, लेकिन थोड़ी थोड़ा बहुत दर्द होता है, वो होता है। ठीक हो जाएगा। वैसे काम ना है वो ठीक हो जाएगा, धीरे धीरे जाएगा ना, अपने जगह पर धीरे धीरे बैठेगा, वो अपने अपने धीरे धीरे चला जाएगा।